एक ऐसी मछली जो तुम्हारे घर में इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम को दूर कर सकती है। इस मछली का नाम है इलेक्ट्रिक ईल। तुमको जान के हैरानी होगी कि ये अपने बॉडी से 1600 वोल्ट तक की इलेक्ट्रिक एनर्जी प्रोड्यूस कर सकती है, जो हमारे घरों में आने वाले इलेक्ट्रिक सप्लाई से कहीं ज्यादा है। ये ईल साउथ अमेरिका के ओशियन और कुछ रिवर्स में पाई जाती है। अब अपना खुरापाती दिमाग लगाने से पहले मेरी पूरी बात सुन लो। ये ईल इतनी खतरनाक है कि इसने बड़े बड़े क्रोकोडाइल के भी ऊपर जाने के टिकट काट रखे हैं। तो अगर तुम भी इसे ऐसे ही पकड़ने जाते हो तो तुम्हारे साथ भी यही होगा।